अरे अनिक भाई, आए आपको देखने वाले लड़के वाले आए हैं। लड़की का बाप आया, कुछ खाने पीने का इंतजाम कर। अच्छा, ये लो जी। अरे हीरा, क्या बात है, इतना नाच क्यों रहा है? तेरे को दिख नहीं रहा? मेरे बेटे 5 साल की कड़ी मेहनत के बाद पुलिस ऑफिसर बन गए और तेरा बेटा तो हवलदार तक नहीं बना। अब तो मैं अपनी बेटी के पैसे से 4 चक्का गाड़ी लूंगा और तो अपनी बेटी के पैसे से 2 बीघा जमीन भी लूंगा। अरे पापा बार मार क्यों रहे हो? इसकी बेटी पुलिस वाली बन गई और तू कर क्या रहा है? अब देख तू, अब तो मेरी बेटी मेरे को कमा के धनी कर देगी और तू गरीब का गरीब ही रहेगा। जय महाराष्ट्र। खत्म। पापा अब तुम्हारी बेटी तुमको नहीं, मेरे पापा को धनी बनाएगी। अरे मुझे चक्कर आने लग गया। सरदार, ये ठाकुर बहुत फड़फड़ा रहा है। अरे हाँ गोबर, कितनी बार कहा मेरा नाम गोबर नहीं गोबर है? हाँ बोलो, जरा मेरी बंदूक देना। ये लो गोबर। बता ठाकुर, गोली कहाँ मारू? हाथ में या पैर में? बता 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 बता। अरे साहब, ये बंदूक तो नकली है। हाँ तो गोबर, कितनी बार बोला है? 700 रुपया दोगे तो नकली बंदूक मिलेगी ना। तलवार कहाँ है तलवार? ये लिए सरदार। रुक जा गब्बर, मेरे हाथ काटने से पहले मेरी एक इच्छा पूरी कर दे। क्या? गब्बर मेरा हाथ काट देगा, क्या करूं क्या करूं क्या करूं? ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर, ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर। अबे हंस क्या रहा, चिल्ला ना। मार मार गब्बर, मार मार ना गब्बर, मार मार ना गब्बर। अरे कहाँ रह गए जी, जल्दी आइए। अरे आ गए बाबा। आरती याद है? हाँ याद है ना, वो तुम दोनों कॉलेज में